रे बापू तूने सिखाया जो कभी भूला नहीं, गलती ना हो तो सूरज की आंखों में ताड़ ले। जहाँ को पड़े वो कदम रुके नहीं, सोच ऐसी हो चट्टानों का भी सीना फाड़ दे। लोगों से तेरे घुटने आज तक टेके नहीं गए, क्योंकि ऐसों से कभी घमंड के कपड़े फेंके नहीं गए। और जो डटा रे आखिरी सांस तक वो साथी होता है, वो सच का खड़ा भी एक अनेक में बेटा काफी होता।